गुड इवनिंग गाइस, वेलकम बैक टू ब्लॉग्स बाय उदय। तो कैब आ चुकी है और जा कहाँ रहे हैं वो सरप्राइज है। ओके, सो अभी हम कैब में बैठे हुए हैं और वेट कर रहे हैं। एक्चुअली यहाँ पे ट्रैफिक जैम हो रहा है तो अभी तो चलिए जैसे जैसे गाड़ी आगे बढ़ती मैं आप लोगों को वीडियो दिखाता हूँ। और एक और फ्रेंड भी आ रहे हैं मिलने, तो चलिए मिलते हैं उनसे भी और आप लोगों को भी मिलाते हैं। टिल देन बने रहिए और देखते रहिए ब्लॉग्स को। बाय द वे, आज आप लोगों के लिए भी एक गुड न्यूज़ है और वो गुड न्यूज़ क्या है वो वीडियो के एंड में हम लोग रिवील करेंगे। तब तक बढ़ते हैं डेस्टिनेशन की ओर। Love when we take our time to make love. Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow mo, always in a slow mo. तो अभी पहुंच चुका है, चलिए आगे चलते हैं। Start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning let's take our time. So guys, finally I'm here with my friend Kolkata Secretary. Hello. वाकई ये बहुत ही अच्छा जगह में लेके आए हैं। चारों तरफ से हरियाली हरियाली। यार सही में कहाँ से मिला ये जगह? ये रिसर्च करना पड़ता है। ये एक्चुअली एम्बियंस है, चाइनीज रेस्टोरेंट का थोड़ा एंटीक व्यू है। ऑलराइट, तो सबसे पहले मैं बता दूं कि अभी हम लोग आए हैं द फ्लोरेस्टा रेस्टोरेंट। ये एक्चुअली बागुइहाटी में है और हम लोग के हाथ में मेन्यू कार्ड भी आ चुका है। तो चलिए देख लेते हैं और मेन्यू का सिलेक्शन कर लेते हैं। ओके दादा, स्टार्टर हम लोगों ने अभी जस्ट ऑर्डर प्लेस किया है, क्रिस्पी चिली बेबी कॉर्न, और फिर धीरे धीरे बनेंगे मेन कोर्स की ओर। ऑलरेडी डिसाइडेड है, मैंने इन लोगों को बताया नहीं है। अरे मुझे तो बता दे, मैं भूख का हूँ यार। 1 घंटे से नीचे खड़ा हूँ, पता है सुबह से बोल के रखा है मेरे को कुछ मत खा के आना। अभी 1 घंटा से जिन्होंने मेरा वीडियो देखा हुआ है, जब मैं आ रहा था मैंने कैब में बता दिया था और जितना ट्रैफिक था मैंने सब दिखाया, कैप्चर किया, प्रूफ। नहीं यार सही में रेस्टोरेंट का खूबसूरती आंखों में झलक रही है। जब तक खाना आ रहा है तब तक आप लोग रेस्टोरेंट का व्यू एंजॉय कीजिए। ऑनेस्टली आपको एक अच्छा एम्बियंस मिलेगा यहाँ पे, ये एनवायरनमेंट ही अलग है। तो चलिए आप लोगों को भी दिखाते हैं। Deep within, here we go, but somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless, reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up. Life moves in ways that keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again. Sinking in, back on the shore. One foot in
फ्रेंड्स, ऑर्डर तो अभी डन ऑलमोस्ट और स्टार्टर भी अभी आ चुका है। और रही बात बिल अमाउंट की, क्या बिल आ रही है यहाँ पे, सो वो जब खाना हो जाए कंप्लीट डिनर हम लोग का, फिर मैं आप लोगों को डिस्क्लोज करता हूँ। फिर दिन देखते रहिए ब्लॉग्स कर रहे हैं। But in that second, you're still mine. Diving in to all this endless space. Falling stars. ऑनेस्टली बहुत क्रिस्पी है, Still I see you. Sweet escape. 5 out of 5। Lovely stars. Please come to this place and have this. I really enjoy it. एंड टू बी ऑनेस्ट व्हाट आई फील द बेस्ट पार्ट अबाउट दिस रेस्टोरेंट इज, जैसे आप एंटर करते हो आपको मिलता है ग्रीनिश व्यू, जो आपको सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। आपको अगर कभी भी आना हो तो मैं इस रेस्टोरेंट का जो लिंक है और लोकेशन जो है गूगल मैप का, वो मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, वो आपके आसान हो जाएगा फिर आने की। तो तब तक हम लोग स्टार्टर एंजॉय करते हैं जब तक कि मेन कोर्स नहीं आ जाता है। और जैसे मेन कोर्स हमारे टेबल पर एंटर करती है, लैंड करती है, फिर हम आप लोगों को दिखाते हैं। Grace, I wondrous sea. Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Hey, I'm in the island on a Wednesday, laid back, coolin', kicking feet up like a sensei. Juju hit my line like what you want, babe. Hit her with the script like working out with Hervey. No way, I'm at the gym, you at the gym. It's a small world, I might just have to link with you and him. तो ऑर्डर टेबल पर आ चुकी है वेज मंचूरियन, बटर तंदूरी रोटी और साथ में है मिक्स्ड वेज, एंड ये रहा वेज फ्राइड राइस और मसाला कुलचा। तो चलो देर न करते हुए टेस्ट किया खाना खाया जाए। तो कंफ्यूज हूँ, पहले तंदूरी लूँ कि कुलचा लूँ। सो तंदूरी से मैं स्टार्ट करूँगा, कुलचा मैं बाद में भी खा सकता हूँ। I know that you like it, you like it. You said that you were down just yesterday, hoping you'll stick around and wait for me. I see you wanna come up, but don't switch up on me. Yeah, I know that you, I know that you, I know that you, I know that you. You said that you were down, hoping you'll stick around, hoping you'll be around for me. बहुत ही टेस्टी है। भाई साहब की बोलती बंद हो गई है, मतलब स्वाद इतनी लाजवाब है। तंदूरी रोटी को देख लेते हैं। Said that you was down, down. Yeah, you just always let it tide to rush things. You just always let it tide. नो डाउट दैट जैसे कि रेस्टोरेंट है उसी तरह का खाना ही है। खाना कैसा है, फ्लोरेस्टा रेस्टोरेंट पहले बार आए शायद। हम लोग एक्चुअली रिसर्च कर रहे हैं, ठीक है। सो ऑनेस्टली मैं आपको बता दूं भैया, तो कल को मैं रिसर्च कर रहा था कि नियर बाई बेस्ट रेस्टोरेंट क्या है, और गूगल में सबसे मुझे अच्छा लगा कि आपका रेस्टोरेंट टॉप में है। ठीक है, तो मैंने वहाँ पे कुछ पिक्चर्स देखा था, तो मुझे लगा ये जो एंटीक व्यू है आपका, तो एक बार मैं जाके अपने व्यूअर्स को दिखाता हूँ। ठीक है, तो मैंने अपने फ्रेंड को इन्वाइट किया यहाँ पे। मतलब रिव्यू तो कुछ करना ही नहीं है, खाना सच में बहुत बढ़िया है, बहुत ही बढ़िया। ना खाने की बात करें, और अगर अब ये जो एम्बियंट आपने बना के रखा हुआ है कि एक ग्रीनिश पे एक व्यू। अच्छा, एक चीज़ आपको पूछना है, आप मतलब ये आपको ऐसा आइडिया क्यों मिला, मतलब क्यों आपने ऐसा देखिए ऑनर, मतलब हम लोग का जो ऑनर है नागर बाजार, मतलब डायमंड प्लाजा में रहते हैं, वो है रियल एस्टेट, मतलब कॉन्ट्रैक्टर, मतलब अच्छा रियल एस्टेट का। अच्छा, तो वो नाम भी रखा है फ्लोरिस्टा, तो मतलब वो नाम का हिसाब से। अच्छा, नाम के हिसाब से आपने बनाया। अच्छा, एक्चुअली जब हम लोग एंटर करे थे ना, तो मेरे को पता ही है ओरिजिनल है क्या, हम लोग को थोड़ा डाउट हुआ था। बनाया फाइबर का ये सब फाइबर का।
सब फाइबर और एक्चुअली हम लोग का थोड़ा सा क्या है, मतलब हम लोग का सब कुछ गूगल में दिया है, थोड़ा पार्किंग के थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है, इसलिए मतलब अंदर की बात हो रहा है। अंदर इतना माहौल थोड़ा अंदर में है मेन रोड से, वो मुझे पता चला, थोड़ा जैम भी पड़ता है बागुइहाटी में, तो थोड़ा प्रॉब्लम हो जाए, इसलिए ऑनलाइन में दिया हुआ है। आप लोग होम डिलीवरी भी करते हो? हाँ बिल्कुल। अच्छा, मतलब जोमेटो स्विगी आप सब में अवेलेबल है? जोमेटो स्विगी सब में अवेलेबल है। मतलब कोई अगर रेस्टोरेंट में कॉल करे तो उसको भी आप, अच्छा, तो ऐसे कोई कस्टमर के लिए कुछ डिस्काउंट्स ऑफर होते हैं क्या? बिल्कुल है, मतलब अभी तो फिलहाल डिस्काउंट बंद है। अच्छा। हम लोग का स्पेशल डे में डिस्काउंट डेफिनेटली डिस्काउंट है। आपने बताया नहीं आपको कहाँ से? आपने मैं बताया एक्चुअली यहाँ का नहीं है, कलकत्ता का नहीं है, मैं एक्चुअली उड़ीसा का हूँ। अच्छा, बट मैं बाहर में घूम के आया, यहाँ का मैं सब देखभाल करता हूँ, कलकत्ता में हूँ, 5-6 ईयर हो गया, 5-6 साल सबसे हो पुराना है। अच्छा। और मुझे तो बहुत अच्छा लगा, मैं तो एंड तक ही रहेगा ये रेस्टोरेंट में, मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं उड़ीसा का हूँ। अच्छा। बट ये कलकत्ता इज वेरी बहुत है, सिर्फ एक ही प्राइस? अच्छा, डिमांड गेस्ट हाउस और फ्लोरिस्टा रेस्टोरेंट एक ही। अच्छा। और कलकत्ता में पूरा पंचेस है। अच्छा, ओके, आप मजा लीजिए खाने का। हाँ ठीक है, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। सो फ्रेंड्स, चलो तब तक अपना डिनर फिनिश कर लेते हैं एंड देन जो भी होता है, आई मीन बिल अमाउंट एंड क्या कॉस्ट है इस रेस्टोरेंट में अगर आप खाना खाते हो तो उसकी उससे लमसम अप्रोक्स बजट मैं आप लोगों को इन्फॉर्म करता हूँ। ऑलराइट, टिल देन कीप वॉचिंग। ऑलराइट फ्रेंड्स, सो एज यूजुअल जो बिल अमाउंट है, सो क्रिस्पी चिली बेबीकॉर्न जो स्टार्टर था उसके लिए अमाउंट है 180 रुपीज़, और जो बटर तंदूरी रोटी वो था ₹2.25 का ईच, मसाला कुलचा 60 रुपीज़ ईच, एंड वेज फ्राइड राइस 140, मिक्स वेज ग्रेवी 150 एंड वेज मंचूरियन 160। सो टोटल अमाउंट हम लोग का अभी तक है 820 ओनली। कैन यू इमेजिन, इतना सारा खाना 820 ओनली। तो ये काफ़ी रिजनेबल है, और वहाँ से ये एम्बियंस मुझे बहुत अच्छा लगा यार यहाँ की। हाँ, एक और सरप्राइज है कि अभी ये जो फ्लोरेस्टा रेस्टोरेंट इनके जो मेंबर्स हैं, जो स्टाफ से हैं, तो उन सभी से मैं आप लोगों को अभी मिलाना चाहता हूँ। ये एम्बियंस अभी बना के रखे हुए यहाँ पे, तो चलिए आप सभी को मिलाते हैं इनसे। सो फ्रेंड्स, अभी हम लोगों ने कलेक्ट किया पूरा द फ्लोरेस्टा रेस्टोरेंट के मेंबर्स को। तो सबसे पहले, जैसे कि हमेशा शुरुआत होती रहती है कैप्टन से, तो यहाँ के जो कैप्टन कम मैनेजर कम सुपरवाइजर कम बहुत कुछ हैं, राहुल भैया। तो चलिए राहुल, आप कुछ बताना चाहते हैं? बस कुछ नहीं, आपका मेरा रेस्टोरेंट में मैं चाहता हूँ आप लोग आइए, आपका जितना भी फ्रेंड है लेके भी आइए, मैं डिस्काउंट भी देगा, ठीक है। हम लोग का फूड, हम लोग का सेव है, हम लोग का टीम है, बहुत ही अच्छा है। तो बता, आप तो खाना खुद खाया, कैसा है आप लोग का? हम लोग का जो टेस्टी जो भी है, ठीक है। और ये हम लोग का इंडियन तंदूर ये सेव है। आपका नाम? नमस्कार, मेरा नाम समीर विश्वास है। कोलकाता से? বাঙালি? অ্যাকচুয়ালি मैं বাঙালি। বাংলাই বলো, সবাই বাঙালি আমরা। আচ্ছা, তুমি কতদিন থেকে এখানে কাজ করছো? আমি এখানে নতুন জয়েন করেছি। নতুন জয়েন করেছো, আর এরকম তুমি কাজের এক্সপিরিয়েন্স বাইরে? আমার কাজের এক্সপিরিয়েন্স বলছি, আমি ব্যাঙ্গালোরে ছিলাম 15-15 বছর। হ্যাঁ। আর এর আগে আমি ছিলাম কলকাতাতে ফার্স্ট প্রপার্টিতে। হ্যাঁ। এটা আমি ফার্স্ট শুরু করেছি এখানে, मतलब 2 মাস হচ্ছে আর কি, 2 মাস আগে। এখানে ফ্লোরেস্টা। তো কেমন লাগে ফ্লোরেস্টার একটা যে এই যে ভালো। এনवायरमेंट আছে সেটা তোমার কেমন লাগে? তুমি তো বিহাইন্ড দ্য সিন, মানে তুমি তো পুরো ব্যাক এন্ড টিম। আমি এটা বলবো আমার তরফ থেকে একটা কথা, আর আমি সবার কাছে এটাই রিকোয়েস্ট করবো যে সবাই যেন তার পার্টি মতলব এভরিথিং তারা এখানে এসে সেলিব্রেট করতে পারে। বাট আমাদের অ্যাম্বিশনটা খুব সুন্দর। আমার কাছে আমার এত এক্সপিরিয়েন্স হওয়ার পরও এটা আমার কাছে একটা আচানক একটা শকিং মতলব এর অ্যাম্বিশনটা ছিল। তো সবাই সেখানে আই হোপ এখানে এসে সবাই এনজয় করে যাবে। এর একটা রিজন যেটা আমাদের হয়তো এটা ভেতর পড়ে হয়তো কেউ যে দেখতে পায় না, বাট কিছু এখানে আপনাদের সাপোর্টে যদি এর মার্কেটিং বেসটা ভালো হয় তো আমার মনে হয় খুব বেটার হবে। আমাদের এইম এটাই, যেখানে ভালো দেখুন, অবভিয়াসলি এটা আমরাও বলতে পারবো, যদি আপনি ভালো সার্ভিস প্রোভাইড করছেন তা আপনার মনে কোথাও না কোথাও একটা বিশ্বাস আছে যে আমরা যে সার্ভিসটা প্রোভাইড করছি সেটা বেটার, আর আমরা এই জিনিসটাকে আগে নিয়ে যাবো। সেই সেম অ্যাম্বিশনে আমরাও এখানে এসেছি, আর যেটা আমরা পেয়েছি অবভিয়াসলি নো ডাউট খুব ভালো। আর এই যে একটা সাপোর্টিভ, এই যে ডাকলাম তোমরা এলে, একটা আমরা অনেস্টলি থ্যাঙ্কফুল এটার জন্য। সো সমিতা, থ্যাংক ইউ। নেক্সট দাদার কাছে। আপনার নাম? আমার নাম হচ্ছে অমিতাভ রায়। আচ্ছা, তো আপনি এখানে কতদিন থেকে কর্মরত? এখানে হচ্ছে আমি দেন 1 month and 7 to 8 days। তো কেমন এক্সপিরিয়েন্স আপনার? এক্সপিরিয়েন্স মোটামুটি ভালোই, স্টাফ সবাই ভালো, সবাই ফ্রেন্ডলি আছি আমরা। আচ্ছা, আর এমনি কোনো ফিডব্যাক আপনার রেস্টুরেন্টের তরফ থেকে? রেস্টুরেন্টের অ্যাম্বিশন তো খুবই ভালো, আপনারা দেখতেই পাচ্ছেন। তা আমি চাই সবাই আসুক, সবাই দেখুক। আপনার নাম? আমার নাম শুভাশিস মুখার্জি। শুভেচ্ছা মুখার্জি। কতদিন থেকে আছেন? আমি এখানে 1 মাস। এক মাস, প্রায় 1 মাসের এক্সপিরিয়েন্স। এর আগে কোথায় কাজ করছিলেন? হ্যাঁ, এখানে এর আগে আমি আইটিসিতে ছিলাম। আচ্ছা,
আইটিসিতে আপনি কতদিন কাজ? 2.5 বছর। 2.5 বছর থেকে আইটিসিতে আছেন, তারপরে এখানে 1 মাস। হ্যাঁ, তো লকডাউন পিরিয়ডের জন্য একটু প্রবলেম হয়েছিল, তারপরে ডাইরেক্ট এখানে। दादा আপনার? राज पाठक। आप कितना दिन से हो? यहाँ 1 महीना हो गया है, मैं काम करता हूँ। एक बात है, भाई लोग खाना बहुत सुंदर बनाता है। वो तो बात सही है, वो तो मैंने भी चेक कर लिया। ओके सो फ्रेंड्स, अगर आप लोग आ रहे हैं यहाँ पे नॉर्थ इंडियन डिश अगर ट्राई कर रहे हैं, क्रेडिट गोज टू समीर विश्वास। और बाकी जो डिशेस था जैसे कि फ्राइड राइस और मंचूरियन उनके एंड से, तो यही दोनों हैं बैकएंड में जो आप जायका लेते हैं उसको और थोड़ा इनहेंस करने में इन्हीं का हाथ है। और नो डाउट ये बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं। तो यही है फ्लोरिस्टा की एक टीम ओवरऑल। थैंक यू। 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야, 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going crazy. I'm going. ओके गाइस, सो आपके लिए गुड न्यूज़ ये है कि अगर आप फ्लोरेस्टा रेस्टोरेंट आ रहे हैं और ब्लॉग्स में उदय चैनल का नाम आप बताते हैं तो आपको मिलेगा 20 to 30% डिस्काउंट ऑन ऑल आइटम्स। सो वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में घंटी जरूर बजाइए ताकि नेक्स्ट वीडियो के अपडेट आप तक पहुंच पाए। एंड वीडियो को लाइक करें, अगर कोई सजेशन या रिक्वेस्ट हो देन कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। सो गाइज, इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग के साथ। तब तक देखते रहिए ब्लॉग्स पे उदय। स्टे हैप्पी, स्टे हेल्दी एंड थैंक यू गाइस। 매번 야야야야야 불러 널 야야야야, 네가 제일 좋아하